खोलो सर, व्हील खोलो, चक्का खोलो सर, हाथ से नहीं चलाओ, व्हील खोलो क्लोज। जितना चक्का ज्यादा खोलोगे प्रेशर से गैस निकलेगी, तभी आप बुझा पाओगे। आइए नेक्स्ट लगाओ राउंड सर, आ जाओ जल्दी से जल्दी, नीचे रखो, पिन निकालो, निशाना नीचे साधो, खोलो खोलो सर, अच्छे से खोलते जाओ, खोलो, हो गया। आपने देखा प्रेशर क्या काम करता है, कितना जल्दी कंट्रोल कर लिया। नेक्स्ट आइए, डालो पेट्रोल, लगाओ, पिन निकालो, निशाना नीचे और नीचे, हाथ नीचे, हो गया सर, वेरी गुड। आइए नेक्स्ट, पीछे ले जाओ, डालो पेट्रोल थोड़ा सा, लगाओ, आगे आ जाओ, नीचे रखो, पिन निकालो, खोलो खोलो सर, खोलते जाओ फटाफट, खोलो, निशाना, जड़ पे मारो ताली। ओके, दूसरा ले बेटा महेंद्र, फॉर्म लेकर आओ, मैकेनिकल फॉर्म। 2 लोग आ जाए जिन्होंने नहीं चलाया है, जिसने नहीं चलाया आ जाइए, 2 लोग अलग अलग रखो, हाँ थोड़ा दूरी पे, एक इधर है एक उधर आ जाइए, सब 2 लोग चाहिए इसको चलाने के लिए। एक फेल हो गया तो एक बैकअप भी है, एक फेल हो गया एक बैकअप। अरे यार पैर देखिए, ये पैर पे निशाना साधा है आपने, जहां पैर है उसका, डालो पेट्रोल बेटा, लगाओ, एक साथ चलाना है, पिन निकालो दबा दो, पिन निकालो दबाओ, वहीं से चलाओ, वहीं से चलाओ, एक जगह एक जगह एक जगह एक जगह, इधर उधर नहीं घूमना है, दबा के रखो सर, मारो ताली। ओके नेक्स्ट, पानी वाला लेकर आओ बेटा, पानी वाटर, गत्ता लगा दो आगे, ये ब्रेकर के आगे आ जाओ, और आगे बस यहां पर एक साइड में, वेरी गुड, तो डाल दो इसके ऊपर भी। आप एक इस तरफ एक उस तरफ, मैडम आप इधर आ जाइए, एक इधर आ जाओ, थोड़ा आगे कर ले बेटा, वायर है आगे कर ले, उठा के आगे कर दे, शाबाश, चलो वहां बताओ मैडम, आप इस तरफ आके पकड़ो उसको, इस तरफ आ जाओ, इधर नहीं इधर नहीं इधर नहीं, आप उसको वहीं रखो, सिलेंडर नहीं हिलाना है, आपने हिलना है, उधर करो, हाँ महेंद्र ये सिलेंडर इधर करो थोड़ा सा, महेंद्र आप, हाँ मैडम को इधर करो, और ओके, उठा के आपने नजदीक जाना है, घूम के भी आप जा सकते हैं, लगाओ, ओके निकालो पिन, दबाओ और आगे बढ़ो, उठा लो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, बढ़ते रहो।